आपके पास इन्फिनिक्स ज़ीरो 30 है, ज़ीरो 40 है या कोई और फ़ोन है, तो यहाँ पे आप स्क्रीन लॉकिंग साउंड को ऑन ऑफ कैसे कर सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं, स्क्रीन को लॉक करते हैं या अनलॉक करते हैं तो एक साउंड आ रहा है फ़ोन को खोलते वक्त और बंद करते वक्त। तो इसके साउंड को ऑफ करने के लिए आप सेटिंग पे चले जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे हैप्टिक एंड साउंड पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ये रहा। तो स्क्रीन लॉकिंग साउंड को यहाँ से टर्न ऑफ कर लेंगे। बाकी यहाँ पे और भी ऑप्शन मिल जाता है, जैसे डायल पैड का साउंड, स्क्रीनशॉट का साउंड और यहाँ पे डिलीट का साउंड, टच साउंड, ये सब। और ये हो गया आपके वाइब्रेशन का ऑप्शन। तो फिलहाल के लिए मैं ये स्क्रीन लॉकिंग साउंड को टर्न ऑफ कर लूँगी, बैक कर लूँगी। अब यहाँ पे आप फ़ोन को लॉक करेंगे, अनलॉक करेंगे, कोई भी साउंड नहीं आ रहा, नॉर्मल तरीके से ये अनलॉक हो रहा है या लॉक हो रहा है। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते रहे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।